दोस्तों, ये दोनों भाई खेत में काम कर रहे होते हैं। तभी खेत से लाखों का खजाना बाहर निकल आता है। तो छोटा भाई कहता है, लगता है पुराने जमाने की खजाना है, और अपने बड़े भाई को कहता है, घर जाने को कहता है। तो बड़ा भाई कहता है कि तू सारी खेत अकेला हल चला देगा। तो छोटा भाई, हाँ भाई आप जाओ। तो ये कहता है कि मुझसे अकेला ये काम नहीं होगा। तो वहीं दुकान के पास खड़े लड़के को सारी बात को बताता है। तो लड़का जाने को तैयार हो जाता है। तो एक और लड़के को तैयार करता है और उसी खेत में दोनों को लाता है। खेत में हल चलाने को कहता है। फिर आगे क्या हुआ देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। तो सारी खेत में हल चलाने के बाद भी कुछ नहीं मिलता।